हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं बुलेट गुरु में मैं जितेंद्र। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लीगल एग्जॉस्ट के बारे में। दोस्तों आजकल ना जो नई बाइक्स आ रही हैं जो रॉयल एनफील्ड की, उनमें जो साउंड है ना, एग्जॉस्ट साउंड है, वो बहुत ही ज़्यादा कम है। जब भी हम बाइक लेते हैं तो हमारा मन करता है कि उसका एग्जॉस्ट चेंज करें। एंड इसको लेके बहुत सारे जो हैं क्वेश्चंस आते हैं कि सर लीगल एग्जॉस्ट कौन से हैं। कमेंट सेक्शन में देखने को मिलता है कि एग्जॉस्ट के लेके बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तो वही सारे क्वेश्चन के जो आंसर हैं आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो मेक श्योर इस वीडियो का आखिर जरूर देखिएगा। तो चलिए जानते हैं। बिफोर स्टार्टिंग दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए टाइम टाइम आ सके। दोस्तों लीगल एग्जॉस्ट का अभी तो ये टॉपिक ना थोड़ा सब्जेक्टिव हो गया है, बिकॉज बीच में आपको मालूम है कि बहुत सारे चालान जो है कट रहे थे। कोई भी एग्जॉस्ट, मतलब चाहे वो इंदौरी हो, चाहे वो बिग पंजाब हो, चाहे मिनी पंजाब हो, शार्क हो, डॉल्फिन हो, इन सभी साइलेंसर्स पे जो है चालान जो है देखने को मिल रहा था। बट अभी थोड़ा सा जो है कई सिटीज़ में कम हुआ है, बट अभी भी चालान के जो है धीरे धीरे अपडेट जो है न्यूज़ जो है आते रहते हैं। कई जगह 2000 का 5000 का ऐसा चालान जो है वो देखने को मिलता है। तो इसके लिए बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सा एग्जॉस्ट लगाएं। दोस्तों मेरा एक और रिकमेंडेशन बता दूं कि अगर आपकी सिटी में चालान का ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो एग्जॉस्ट जो है बिल्कुल भी मत चेंज करिए, बिल्कुल भी मत चेंज करिए। बट कई सिटीज़ में ऐसा नहीं है। कई सिटीज़ में जो है डिसेंट एग्जॉस्ट जो हैं वो चल जाते हैं। जैसे कि इंदौरी है, इंदौरी के 2 पाइप 3 पाइप जो फिल्टर्स वाले आते हैं, बफल्स वाले आते हैं, वो चाहे तो आप यूज़ कर सकते हैं। बट उसमें जो है आपको डिसेंट साउंड जो है, डिसेंट डुक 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 साउंड जो है वो मिलेगा। ज़्यादा नॉइस पोल्यूशन जो है नहीं होता है। जो साउंड रहता है वो 80 dB 80 डेसिबल के जो है अंदर अंदर में रहता है। तो आपको जो है चलान होने के जो है नॉर्मल चांसेस नहीं होते। और नॉइस पोल्यूशन को कम करना भी हमारा ही फर्ज बनता है दोस्तों। जो शार्क, डॉल्फिन और ऐसे जो साइलेंसर्स हैं, जो लाउड साइलेंसर्स हैं ना, उसको थोड़ा सा अवॉइड करिए। अब नॉइस पोल्यूशन जो है धीरे धीरे इंक्रीज हो जा रहा है और साथ ही साथ जो है चलान भी इंक्रीज हो जा रहा है। ठीक है, नॉइस पोल्यूशन तो हमारा जिम्मेदारी है ही, बट चलान से बचना भी हमारी जिम्मेदारी है। तो आप वो एग्जॉस्ट को थोड़ा अवॉइड करिए एंड उसको यूज़ करना। और खासतौर से मिनी पंजाब और बिग पंजाब में दोस्तों साउंड तो बहुत अच्छा सुनने मिलता है, बट इस पर नज़र बहुत जल्दी जाती है, बिकॉज ये आई कैचिंग होता है। इसमें जल्दी जो है साउंड जो है हमको दूर तक सुनाई देता है, तो इस पर चलान ज़्यादा हो जाता है। एंड कई बार दोस्तों रेप्लिका साइलेंसर्स भी आते हैं, वो भी चाहे तो आप यूज़ कर सकते हैं। उसमें भी आपको डिसेंट साउंड मिल जाता है, वो भी 80 dB से कई बार जो साइलेंसर्स होते हैं वो भी आते हैं। एंड दोस्तों जल्दी जो है मैं एक ऐसे साइलेंसर पर वीडियो बनाने वाला हूँ जो कि आपको जो है डिसेंट साउंड भी देगा और 80 डेसिबल के अंदर पे जो है वो आपको साउंड देगा। तो जल्दी वो वीडियो भी आएगी। दोस्तों एक और क्वेश्चन बहुत ही आता है जब लोग साइलेंसर चेंज कर रहे होते हैं कि साइलेंसर की वजह से क्या बाइक पे जो है इफेक्ट आता है, माइलेज, पिकअप या फिर इंजन पे जो कोई इफेक्ट आता है। तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आप एग्जॉस्ट चेंज करते हो तो उसके वजह से आपकी बाइक पे कोई भी इफेक्ट नहीं होता है। ये इफेक्ट जो पड़ता है मेनली आपकी राइडिंग स्टाइल की वजह से पड़ता है। अगर आप रफ राइड करते हो, ज़्यादा साउंड सुनाते हो, ज़्यादा ही कान मरोड़ते हो बाइक के, मतलब एक्सीलेटर थ्रोटल ज़्यादा देते हो, तो उसकी वजह से क्या होता है, जो फ्यूल लाइन होती है वो खुलती है, मतलब फ्यूल जो है वो खुलता है। तो ज़्यादा तेल जो है इंजन में जाता है, उसकी वजह से माइलेज जो है ड्रॉप देखने को मिलता है, आपकी बाइक का परफॉर्मेंस जो है वो कम होता है। तो ये इफेक्ट जो है देखने को मिलता है राइडिंग स्टाइल की वजह से। अगर आप नॉर्मल राइड करते हो, स्टैंडर्ड वे में राइड करते हो, जो गियर पैटर्न होते हैं वो गियर पैटर्न सेम फॉलो करते हो, तो कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आपकी माइलेज जो है आपको जो मिल रही थी ऑलमोस्ट वैसे ही कुछ मिलेगी एंड उसमें कुछ ज़्यादा जो है आपका डिफरेंस नहीं पड़ेगा। अब कई बार लोग जब डॉल्फिन, शार्क, बिग पंजाब ऐसे साइलेंसर लगाते हैं जो टोटली फ्री फ्लो साइलेंसर होते हैं, जो आपको लाउड साउंड देते हैं, उसमें कई बार आपको जो है डबल जब आप राइड कर रहे होंगे तो पिकअप जो है आपको कई बार नहीं मिलेगी। ड्यू टू बैक प्रेशर कहा जाता है, वो बैक प्रेशर प्रॉपरली नहीं मिल पाता, इसकी वजह से जो है पिकअप जो है आपको ड्रॉप मिलती है। तो दोस्तों फ्री फ्लो साइलेंसर में डबल अगर आप राइड कर रहे हैं तो ये इफेक्ट आपको देखने मिलेगा। एंड ऑटोमेटिक पटाखा जो है वो भी आपको सुनने मिलेगा जब भी आप थ्रोटल कम करेंगे। हाँ, जैसे आप थर्ड या फोर्थ गियर पे हैं, जैसे आप थ्रोटल कम करेंगे तो फट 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 जो है पटाखा जो है आपको सुनने को मिलता है। तो ये सब चीज़ें जो हैं थोड़ा मैं कहूँगा इस टाइम पे जो है अवॉइड कर देना चाहिए, बिकॉज ऑफ फ्री फ्लो साइलेंसर्स का जो है उसकी वजह से चालान जो है मैक्सिमम सिटीज़ में आ चुका है। पहले कई सारी सिटीज़ में नहीं था, बट अभी मैक्सिमम सिटीज़ में, छोटी छोटी सिटीज़ में भी सुनने को मिलता है। तो आई होप दोस्तों आपको 2 क्वेश्चन के आंसर मिल चुके होंगे, कौन से साइलेंसर आपको यूज़ करने चाहिए एंड दोस्तों क्या साइलेंसर इफेक्ट पड़ता है। ये दोनों क्वेश्चन के जो है आंसर मिल चुके होंगे। अगेन बोल रहा हूँ, थोड़ा सा नॉइस पोल्यूशन जो है कम करिए। अभी जो रॉयल एनफील्ड है उसका सेल्स बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है, उसकी वजह से जो है बाइक जो है बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। एंड जब लोग एग्जॉस्ट चेंज करते हैं तो वो बहुत जल्दी नज़र में भी आता है। तो आई कैचिंग मत करिए एंड इसके वजह से जो लोग डिसेंट साइलेंसर भी यूज़ करते हैं ना, उसमें भी चालान हो जाता है। तो ये हमारे फर्ज बनता है कि हम थोड़ा सा एग्जॉस्ट ऐसे यूज़ करें जिससे नॉइस पोल्यूशन ना हो, जो किसी को इरिटेट ना करे एंड आपकी बाइक को भी डिसेंट जो है
वो परफॉर्मेंस मिल जाए एंड वो परफॉर्मेंस इफेक्ट ना हो, तो वैसे साइलेंसर जो है आप यूज़ करिए। एंड दोस्तों यहाँ वीडियो को एंड करते हैं। ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए बुलेट गुरु। ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। बाय।